मतदारांना आरक्षण मिळालंच पाहिजे त्याची अंमलबजावणी झाली पाहिजे ही आमची मागणी आहे आणि हा कार्यक्रम पवार साहेबांच्या उपस्थितीत जयंत पाटील साहेब राहणार आहे कार्यक्रमाला आमचे सगळे खासदार आमदार सगळे नेते, नेते मंडळी राष्ट्रवादीचे उपस्थित राहणार आहे त्या कार्यक्रमामध्ये आणि हा कार्यक्रम त्या दिवशी सोळा जूनला दुपारी दोन वाजता आम्ही महिलांना बोलवलेला आहे आसा हा असा हा कार्यक्रम आहे याची माहिती देण्यासाठी आपल्याला याच्या सोबत उद्या सुद्धा मुंबईचा एक कार्यक्रम आहे बोल दो आय एम सॉरी थोडा सारे पत्रकार साथियों का राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के मुझसे मैं अभिनंदन करता हूँ और आपका सबको नमस्कार जैसे कि आपको जानकारी है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र पवार अपना 26वां वर्धापन दिवस मना रही है इसको लेके एक जोरदार प्रोग्राम अभी पुणे में हुआ आप लोगों को एक सूचना देना है कि कल पंद्रह दिन हाटकोपर में सुबह दस बजे से लेके शाम को साढ़े चार बजे तक मुंबई के भारतीय कांग्रेस की तरफ से मुंबई की अध्यक्ष रानी यादव की ओर से एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया है जिसके अंदर देश के नेता माननीय सुदर्शन पवार साहब फौजी अकाई लंके जी और जितने जितेंद्रावाड़ साहब और तमाम मुंबई के जो कार्यकर्ता हैं वो सब लोग एक एक तरफ और इसके साथ साथ हम आने वाले महानगर पालिका चुना के चुनाव है उनकी तैयारियों को लेके सोशल मीडिया का तो किस तरह से इस्तेमाल करना है संगठन पर बूथ पर किस तरह से जाना है है जो हाथ जोड़ के और बेनती करता हूँ कि जिस तरह से के प्रोग्राम को आपने कवर किया और जितने साथी हमारी पार्टी को कवर करते हैं है कल पंद्रह जून को भाटकों पर प्रोग्राम है

नारी शक्ती वंदन विधेयक याला नाव देण्यात आलेलं आहे नारीला वंदन करण्याच्या पण या विधेयकाला पास करण्यामध्ये म्हणजे अंमलबजावणी करण्यामध्ये त्यांनी तीन कंडिशन्स टाकली आहे जनगणना परिसीमन आणि राज्यांचे ठराव हे खूप अवघड वाट वाटते वाट आणि हे लवकर व्हावं याच्यासाठी आम्ही महिला सगळे जमा होऊन सरकारला आम्ही विनंती करणार आहे की हे सगळे जे एक्सरसाइजेस आहे जे तुम्ही कंडिशन्स लावले आहे ते दोन हजार एकोणतीसच्या इलेक्शन्समध्ये महिलांना आरक्षण मिळाला पाहिजे आणि आमचे तेहतीस टक्के खासदार आणि आमदार या देशामध्ये आम्हाला महिला दिसले पाहिजे ही आमची मागणी आहे याच्यासोबत डिलिमिटेशन कमिशन बनवावा लवकर डी डिलिमिटेशनसाठी आणि राज्यसभेमध्ये आणि विधान परिषदेमध्ये सुद्धा आरक्षण देण्यात यावं असे ठराव आम्ही त्या दिवशी पास करणार आहोत ठराव ठेवणार आहोत नक्कीच संविधान विरोधी कारवाई आहे कारण इथे धर्माची इक्वालिटी आहे कॉन्स्टिट्यूशननी हा अधिकार दिलेला आहे तर या पद्धतीचे जे काही कृती होत आहेत देशामध्ये हे आपल्या देशाला म्हणजे काहीतरी वाईट रस्त्यावर आपण जात आहोत असं आहे मी बोलतो पहिली गोष्ट अशी की एखाद्या संस्थेनी एखाद्या संस्थेचे कर्मचारी काढले का काढले हा विषय असला पाहिजे त्यांच्याकडनं जर त्यांच्या कामामध्ये तत्परता नसेल कामामध्ये चूक असेल तर जरूर कारवाई देशाला धर्माच्या आधारात तुकडे करू नये अशी प्रामाणिक विनंती आमच्या पक्षाच्या वतीने आम्ही सरकारला करत आहोत आज की प्रेस कॉन्फरन्स का विषय नारी शक्ती वंदन विधेयक जो दो, दो हजार तेवीस मे संसद में पास किया गया है। उस विधेयक की जल्द आ, अमल बजावनी करने की मांगनी करने के लिए 16 जून 2025 को चवान सेंटर में एक कार्यक्रम लिया जा रहा है देश भर की महिलाएं वहां पर जमा हो जाएंगी राष्ट्रीय महिला हमारे राष्ट्रवादी महिला कांग्रेस की तरफ से ये प्रोग्राम है और उस कार्यक्रम के अंदर ये डिमांड हम रखेंगे वहां पर ठहराव रखेंगे कि जल्द से जल्द अमल बजावनी इसकी होना चाहिए जो कंडीशंस रखी गई है इस विधेयक में इस अधिनियम में कि जनगणना होना चाहिए उसके बाद परिसीमन होगा राज्यों के ठहराव आने चाहिए ये सब एक्सरसाइज पूरा जल्दी से जल्दी करके डिलिमिटेशन कमीशन बनाकर दो के चुनाव के बाद हमारे देश में 33 टक्के महिला और तेत... तैतीस तक के आमदार और खासदार इस देश में दिखना चाहिए ये हमारी मांगनी है और इस मांगनी के लिए पवार साहब की उपस्थिति में जयंत पाटिल जी और हमारे सब नेता की उपस्थिति में यह कार्यक्रम होने वाला है आप सबको भी इसमें आने की हम विनती कर खासदार सुप्रिया सूर्य की उपस्थिति नहीं रहना ये त्या दिल्लीमध्ये इन्कम टॅक्स बिलवर सिलेक्ट कमिटीमध्ये शेवटची बैठक आहे त्याच्यामुळे त्यांना तिकडे जावं लागत आहे सुप्रिया ताईंना पुढाकार त्यांचाच होता कार्यक्रमाचा पण त्यांना तो महत्वाचा बिल असल्यामुळे त्यांना सिलेक्ट कमिटीमध्ये त्या आहे आणि शेवटची बैठक आहे त्याच्यासाठी त्यांना तिकडे जावं लागत आहे त्यांना काहीतरी विचार

हम लोग महिलाओं पर जो अत्याचार उनके साथ जो अब्यूज़ हो रहा है वो दहेज के लिए मारे जा रहे हैं वो अलग अलग तरीके से एक्सप्लाइटेशन उनका हो रहा है इस पर भी हम एक ठहराव वहाँ रखने वाले हैं क्योंकि महिला अत्याचार रुकना चाहिए इनके साथ जो ट्रीटमेंट हो रहा है वो बंद होना चाहिए और जबकि अर्थव्यवस्था की तो हम बात करते हैं कि हम तीसरी अर्थव्यवस्था बनने की ओर जा रहे हैं लेकिन समाज व्यवस्था का क्या सबसे उत्तम समाज व्यवस्था भारत को बनाना है और ये हमारा उद्देश्य है ये उद्देश्य लेके यह महिला काम करेंगी कि हमारी समाज व्यवस्था जिसमें महिला को सम्मान है और अगर सम्मान को बचाना है तो आरक्षण लगाना होगा ऐसी हमारी डिमांड हमारी पार्टी इस सारे जो माइंडसेट है जो किसी भी समाज में तेड निर्माण करने का प्रयास होता है उसके विरोध में है हम संविधान के लिए खड़े हैं संविधानिक मूल्य जपना चाहिए इस देश में इसके लिए हमारी पार्टी ने हमेशा काम किया है और करती रहेगी अगर इस तरह की कहीं भी कोई कार्रवाई हो रही है तो हमारी पार्टी की तरफ से इस पर हम

क्योंकि जिस तरीके का ये माहौल देश में बनाया जा रहा है कहीं ना कहीं उसको कंट्रोल में लेना बहुत ज़रूरी है हमने बहुत सारे और बहुत विषयों पर ऐसी आवाज़ें इस देश में सुने हैं जहाँ सत्ताधारी ही कुछ ना कुछ इस तरह की बात करते हैं यह आप और हम सब जानते हैं कि ये माहौल किस तरह देश का खराब किया जा रहा है और यह हमारे लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है हमने इसके लिए संविधान बचाओ देश बचाओ ये भी बहुत बड़ा हमने कार्यक्रम देश भर में लिया था संविधान को और लोकतंत्र को बचाने की आवश्यकता है ऐसा हमको लगता है